Welcome to all of you in Gurmantra Academy, and I'm your educator Saranya. So from today onwards, we are going to have our numerical sessions. So you guys might be wondering where is the classes of bioprocess and related subjects like thermodynamics and all that. Every concept of that will be covered in this numerical biotechnology. Okay, so this is a short course on numerical biotechnology. Here we are going to cover all the numericals, almost all the numericals that you might encounter in your exam. And if you are aware of these numericals, it's more than enough. You will be able to solve the questions. So these are like model questions to make you understand the concept and the questions also formula. So if you remember these things, any question relevant to this or a model of this, you'll be able to solve very, very easily. So today's class, it's going to be really wonderful because numericals are always a fun part of biotechnology. I know many of you think it is little bit difficult for the GATE exam, but there are so many questions. The weightage of numericals is pretty high in GATE biotechnology. So let's unlearn and learn the numerical part. Okay, so this is your first question. So the elemental composition of dry biomass of a yeast species is CH1.6, O0.4, nitrogen 0.2, sulfur 0.0024, phosphorus 0.017. So the contribution of carbon to the dry biomass is dash percentage, and the atomic weights of each of these compounds have been given. Okay, so the solution for these type of question is very simple. First, they have given you the atomic mass of all these compounds. So write all these compounds one by one, that is carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur and phosphorus. Okay, then their composition is also given, like carbon is 1, hydrogen is 1.6. Write that, their dry composition. Okay, and multiply that with their atomic weights. Okay, so if you multiply there with atomic mass, you will get answers like this. So 1 into 12, you will get 12. 1.6 into 1, you'll get 1.6. This is nothing but in grams. You are obtaining all of these elemental compounds in grams and total it. Now they are asking for percentage of carbon from the biomass. So this is the total biomass, okay? And the percentage of carbon is 12. So 12 by total into 100, that will give you 51.24%. That is your percentage of carbon in the dry biomass. So this is a very simple question. Any question which comes like this, where they give you elemental composition of a particular formula, then they give you the atomic weights and they ask you for one of these elemental percentage, then you can solve it like this. Okay, so the next question, this is your second question. Solvent A and B are completely immiscible. Immiscible means they are not mixing with each other. So solution S is soluble in both these solvents. Okay, there is a solvent solution S that is soluble in both these solvents. Okay, sound come sound both these solvents. So 100 gram of the solvent was added to a container. So you have two solvents A and B, they are immiscible with each other. You have a solute that is soluble in both of these solvent. 100 gram of the solute you have, you are adding it into a container which is containing 2 kg of solvent A and B. Okay, so the solute is 1.5 times more soluble in A compared to B. Okay, so the mixture was agitated thoroughly and allowed to reach equilibrium, that is phase separation, it was allowed. So assuming that the solute has completely dissolved, so the amount of solute in solvent A phase is how many grams? It's a very simple question. Okay, see, you have a container where you have
solvent A and B. They are immiscible with each other, and their amount is A and B, and S is nothing but the solute which is added into this. Okay, S is added into this. All right. So see, 100 gram of S was added to a container which has 2 kg. So the solvent amount is 2 kg of A, 2 kg of B, and 100 gram of solute is added into it and mixed well. So what they are saying is, compared to B, the solute is soluble in A 1.5 times more. So how can you write that? If it is soluble in B solvent as 1 times, then it will be soluble in A solvent as 1.5 times. If we write it in a fraction form, it will be 3 and 2. Okay. So the solute that is soluble in A is 3, and the solute soluble in B is 2. Now what they are asking? They are asking you, the solute has completely dissolved. So amount of solute in the solvent phase A. And how will you calculate that? You know, the amount of solute, total amount is 100. Okay. Into how much it is dissolving in the solvent A, 3 times, divided by total. How much is the total? 3 plus 2, that is 5. So if you solve this, you'll get 60 grams is dissolved in solvent A, 40 grams is dissolved in solvent B. Very simple question. Okay, so the number of picomoles, that is, okay, the number of molecules of a nucleotide of molecular weight 300 gram per mole present in 10 picomoles is dash into 10 power 12. You have to round it off to 2 decimal places. Okay, they are asking 10 picomoles. Number of molecules of nucleotide of molecular weight 300 gram per mole present in 10 picomoles. So how do you actually solve 10 picomoles? 10 picomoles ko hum likh sakte hain. 10 into pico ka matlab hai 10 power minus 12. Okay, pico ka matlab hai 10 power minus 12. So 10 into 10 power minus 12 mole. Okay, and now this is the moles. Theek hai? Ye moles hai. They are asking in molecules. Hame moles mein nucleotide ke bare mein pata hai. उसे हमें मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करना है. किसी भी मोलार कॉन्सेंट्रेशन मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करने के लिए वी हैव टू मल्टीप्लाई दैट विद द अवोगाड्रोस नंबर. ओके, सो दिस इज योर फॉर्मूला. वन मोल इज इक्वल टू 6.023 इंटू 10 पावर 23 मॉलिक्यूल्स. यहाँ कितने मोल्स है हमारे पास? 10 इंटू 10 पावर माइनस 12 मोल्स आर देयर. यू मल्टीप्लाई दैट विद द अवोगाड्रो नंबर. Okay, to get the molecules. So you'll get 6 into 10 power 12 molecules. So the answer is 6. Next question. A block of ice at 0 degree is supplied heat at a constant rate to convert ice to a superheated steam. Matlab directly ice se steam mein convert kar dene ka hai. Okay, which of the following trajectories correctly represent the trend of the temperature of the system with time? Assume that the specific heat of water is not a function of time. Bahut simple question hai. They are just saying ki aap ek block of ice mein heat supply kar rahe ho aur aap chahte ho ki heat is tarah phaile ki ice is directly converted into a steam. So which kind of system from here, which kind of graph from here represents that? Okay, so this is the ग्राफ. आप यहाँ देख सकते हैं, दिस इज 0 डिग्री. मोलर हीट ऑफ फ्यूजन, अगर आप हीट देते रहेंगे सो इट विल कन्वर्ट इनटू लिक्विड. ओके, फ्रॉम सॉलिड इट विल कन्वर्ट इनटू लिक्विड. एंड कब तक लिक्विड रहेगा? 100 डिग्रीज तक वो लिक्विड ही रहेगा. उसके बाद मोलर हीट ऑफ वेपराइजेशन, उस समय वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा. सो दिस इज द अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट इज रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट लिक्विड इनटू स्टीम, एंड दिस इज द अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट इज रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट आइस इनटू लिक्विड. सो दिस इज द ग्राफ इट फॉलोज. ओके, सो दिस इज द करेक्ट आंसर. यही ग्राफ फॉलो होता है. सो दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन.
W, X एंड Y आर इंटरमीडिएट्स इन अ बायोकेमिकल पाथवे. ओके, क्या कह रहे हैं? यहाँ एक बायोकेमिकल पाथवे बताया जा रहा है जिसमें W, X एंड Y आर इंटरमीडिएट्स, S इज द सबस्ट्रेट, Z इज द प्रोडक्ट. ठीक है. म्यूटेंट्स ऑक्सोट्रोफिक फॉर इजेड आर फाउंड इन फोर डिफरेंट कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप्स, नेमली इजेड वन, इजेड टू, इजेड थ्री एंड इजेड फोर. कैन यू सी हियर? इजेड वन, इजेड टू, इजेड थ्री, इजेड फोर, ये सब म्यूटेंट्स हैं. ओके, एंड डब्ल्यू एक्स वाई जेड, ये क्या है? दीज आर इंटरमीडिएट्स इन अ बायोकेमिकल पाथवे. द ग्रोथ ऑफ दीज म्यूटेंट्स ऑन मीडिया सप्लीमेंटेड विथ डब्ल्यू एक्स वाई जेड इज शोन इन द फिगर. ओके, अगर इसमें एस डाला है, व्हाट इज द मीनिंग? कि ग्रोथ ऑब्जर्व हुआ है. जब एस इजेड वन म्यूटेंट है और वाई इज सप्लीमेंटेड इन द मीडिया, दैट इज एन इंटरमीडिएट, तब वहां ग्रोथ हो रहा है. नो का मतलब है जब इजेड वन दिया जा इजेड वन म्यूटेंट्स को एक्स या फिर डब्ल्यू सप्लीमेंट दिया जा रहा है, तभी ग्रोथ नहीं हो रहा है. दैट इज वॉट इट इज सेइंग. ओके, सो व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ फोर कॉम्प्लीमेंटेशन ग्रुप इन टर्म्स ऑफ स्टेप दे ब्लॉक? ओके, मतलब कैसे ऑर्डर, कौन सी ऑर्डर में ये आता है, दैट इज व्हाट दे आर आस्किंग यू फ्रॉम द पिक्चर. लाइक हाउ विल यू से दैट? ओके, फ्रॉम द पिक्चर हाउ विल यू से दैट? सी, इजेड फोर इज समथिंग वेयर ऑल द फोर मीडियम इज सप्लीमेंटेड. ठीक है, अगर इजेड फोर म्यूटेंट्स है, उसमें सारे मीडियम जब सप्लीमेंट किए जाते हैं, उस सारे मीडियम में ग्रो कर जाता है. ओके, नेक्स्ट देखोगे इजेड टू. इजेड टू में आप देख सकते हैं एक्सेप्ट फॉर डब्ल्यू. ओके, एक्सेप्ट फॉर डब्ल्यू, वो सारे मीडियम में ग्रो कर लेता है. नेक्स्ट इजेड वन. इजेड वन में अगर आप देखोगे एक्सेप्ट फॉर डब्ल्यू एंड एक्स, वो वाई एंड जेड मीडियम में ग्रो कर लेगा. एंड देन कम्स इजेड थ्री. सो आपका व्हाट विल बी द पाथवे? इट विल गो फ्रॉम इजेड फोर, इजेड टू, देन इजेड वन एंड इजेड थ्री. ओके, फोर, टू, वन एंड थ्री. सो इन दिस इस पर्टिकुलर ऑप्शंस में कौन सा आता है? लाइक इजेड फोर, इजेड टू, वन एंड थ्री, दैट इज योर करेक्ट आंसर. ओके, इट्स वेरी सिंपल. ओके, इन द रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय हेक्सोकाइनेस, ओके, द टू हाफ रिएक्शंस एंड देयर डेल्टा जी वैल्यूज आर गिवन. ये है एटीपी इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर गिव्स हाइड्रोलिसिस रिएक्शन, जहाँ एडीपी प्लस पीआई आ जाता है. ग्लूकोज प्लस फॉस्फेट गिव्स ग्लूकोज फॉस्फेट प्लस वाटर, और इनकी डेल्टा जी वैल्यूज, रिस्पेक्टिव डेल्टा जी वैल्यूज इज गिवन. सो द डेल्टा जी वैल्यू फॉर द कन्वर्जन ऑफ ग्लूकोज टू ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, ठीक है, ओके, विथ एटीपी एज अ फॉस्फोरिल डोनर. मतलब ये रिएक्शन हो रहा है, इसमें एक फॉस्फेट ग्रुप आ रहा है जो कि ग्लूकोज के साथ मिलकर आपको ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट दे रहा है. सो दे आर आस्किंग यू व्हाट इज द डेल्टा जी वैल्यू ऑफ दिस पर्टिकुलर रिएक्शन. इट इज वेरी सिंपल, आप इसको ऐड कीजिए. अगर आप इसको ऐड करेंगे, सो व्हाट विल यू गेट? 31 माइनस 31 प्लस 14, व्हाट विल यू गेट? दैट इज योर आंसर. एंड इट विल बी इन माइनस, बिकॉज माइनस 31 इज द बिगेस्ट वैल्यू. ओके, सो इट विल बी लाइक माइनस 17 किलो जूल्स पर मोल. सो अ बैच रिएक्टर इज इनोकुलेटेड विद 1 ग्राम्स पर लीटर ऑफ बायोमास. सो एक बैच रिएक्टर है जिसमें हम इनोकुलेशन डाल रहे हैं 1 ग्राम्स पर लीटर. अंडर दीज कंडीशंस सेल्स एग्जिबिट अ लैग फेस ऑफ 30 मिनट्स. लैग फेस की टाइम है 30 मिनट्स. इफ द स्पेसिफिक ग्रोथ रेट इन द लॉग फेस इज 0.00417, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट वैल्यू इज दिस, एंड द टाइम टेकन फॉर द बायोमास टू इंक्रीज टू 8 ग्राम्स पर लीटर, फ्रॉम 1 ग्राम टू लीटर से 8 ग्राम टू लीटर जाने के लिए कितना टाइम लगता है. सो दैट इज वॉट दे आर आस्किंग यू. एंड दिस यू कैन सॉल्व वेरी सिंपल मेथड यूजिंग डबलिंग टाइम. यू शुड नो दिस पर्टिक्युलर फॉर्म्यूला. सो डबलिंग टाइम इज इक्वल टू लॉन 2 बाई म्यू मैक्स.
ओके, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट होता है, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट का वैल्यू मेंशन किया गया है एज 0.00417. सो लॉन 2 का वैल्यू है 0.693 डिवाइडेड बाय स्पेसिफिक ग्रोथ रेट, आपको मिलेगा 166.22 मिनट एज अ डबलिंग टाइम. ओके, सो फ्रॉम 1 ग्राम टू 2 ग्राम एक साइकिल है, 2 ग्राम से 4 ग्राम सेकेंड साइकिल, फ्रॉम 4 ग्राम टू 8 ग्राम थर्ड साइकिल. सो टोटली फ्रॉम 1 ग्राम टू 8 ग्राम जाने के लिए आपको 3 डबलिंग टाइम लगता है, 3 साइकिल्स लगते हैं. सो दिस इज फॉर 1 डबलिंग टाइम. इफ यू मल्टीप्लाई दिस विथ 3, दैट इज 166.22 इंटू 3, यू विल गेट दिस एज द वैल्यू, दैट इज 498.66 मिनट ऑफ लॉग फेज. टोटल ड्यूरेशन उन्होंने ऑलरेडी लैग फेज का दे रखा है, लैग फेज का उन्होंने ऑलरेडी दे रखा है, दैट इज 30 मिनट्स, एंड लॉग फेज का अभी हमने कैलकुलेट किया है. दोनों को आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे, देन यू विल गेट टोटल ड्यूरेशन फ्रॉम दिस. ओके, टोटल ड्यूरेशन आपको इस तरह मिल जाएगा. सो दिस इज व्हाट दे आर आस्किंग इन द क्वेश्चन, फ्रॉम 1 ग्राम टू 8 ग्राम कितना मिनट लगता है. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनिज्म ऑन ग्लूकोज इन अ कीमोस्टैट इज कैरेक्टराइज्ड बाय मोनोड मॉडल. ठीक है, ग्लूकोज एक कीमोस्टैट में हम ग्रो कर रहे हैं. कीमोस्टैट इज लाइक अ कंटिन्यूअस कल्चर जहाँ हर चीज बहुत कॉन्स्टेंटली मेंटेन किया जाता है. मोनोड मॉडल विथ स्पेसिफिक ग्रोथ रेट दैट इज 0.45 पर आवर, KS दैट इज मोनोड्स कॉन्स्टेंट 0.5 ग्राम्स पर लीटर, बायोमास फ्रॉम द सबस्ट्रेट इज जेनरेटेड एस. सो बायोमास ये है, दिस इज बायोमास, बाय ऑफ एक्सेस इज योर बायोमास, दैट इज 0.4 ग्राम्स पर ग्राम. द कीमोस्टैट वॉल्यूम इज 0.9 लीटर एंड द मीडिया इज फेड एट 1 लीटर पर हावर एंड कंटेन्स 20 ग्राम्स पर लीटर ऑफ ग्लूकोज एट स्टेडी स्टेट. ओके, स्टेडी स्टेट मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन में द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बायोमास इन द कीमोस्टैट इज डैश ग्राम्स पर लीटर. सो फर्स्ट हम क्या करेंगे, आप सारे नोन्स को लिख लीजिए, वॉट एवर इज गिवन उसको लाइन बाय लाइन लिख लीजिए. स्पेसिफिक ग्रोथ रेट KS, देन यू हैव सबस्ट्रेट फ्रॉम द बायोमास, आई मीन बायोमास, देन यू हैव वॉल्यूम ओके ऑफ द कीमोस्टैट, यू हैव द वॉल्यूम ऑफ द मीडिया एंड यू हैव द वॉल्यूम एंड द अमाउंट ऑफ ग्लूकोज. सब कुछ आपको दिया गया है, उसको पहले गिवन में लिख लीजिएगा. सो इसमें फॉर्मूला यूज होता है एक्स ऑफ एस एस, ओके, बायोमास इज इक्वल टू डी इंटू एस सबस्ट्रेट इन माइनस डी इंटू के एस मोनोड्स कॉन्स्टेंट डिवाइडेड बाई ग्रोथ रेट, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट म्यूमैक्स माइनस डी डिवाइडेड बाई एम एस प्लस डी बाई वाई ऑफ एक्स एस. ये फॉर्मूला याद रखना ही पड़ेगा. यू माइट थिंक क्या है यार इतना बड़ा फॉर्मूला कहाँ से आ गया. सी, अगर आप, मैं आपको ये डिराइवेशन समझाने के लिए बैठूंगी तो ये आपके लिए जाएगा 3 से 4 क्लासेस. ओके, डिराइवेशन की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि अगर आप डिराइवेशन आपको समझ में आ भी गया तो आपको सिर्फ फाइनल फॉर्मूला याद रखना है. इनमें बीच में से जो भी स्टेप्स आता है वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है. अगर आप डिराइवेशन जान लोगे, अगर फॉर्मूला याद नहीं है, यू कैन डिराइव, बट इट विल टेक अ वेरी लॉन्ग टाइम. तो आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को देखिए, इसमें क्या क्या दिया है, क्या क्या पूछा जा रहा है, उसको कंपेयर कीजिए टू द फॉर्मूला. फॉर्मूला को याद रखना ही पड़ेगा. ओके, सो एवरी वैल्यू इज गिवन इन दिस. ओके, सो एवरी वैल्यू इज गिवन. मैं आपको वन बाय वन क्या क्या है करके बता रही हूँ. सो दे आर आस्किंग यू द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बायोमास, दैट इज एक्स ऑफ एस एस, बायोमास की कॉन्सेंट्रेशन पूछ रहे हैं, इक्वल टू डी. डी का क्या है मतलब, डी इज नथिंग बट योर मीडिया, मीडिया कितना है. ओके, एंड एस इन मतलब कितना वॉल्यूम, सबस्ट्रेट की वॉल्यूम कितनी जा रही है इनसाइड, दैट इज 0.9 लीटर वॉल्यूम, माइनस डी, डी का वॉल्यूम वैल्यू आपको पता है 1, इंटू के एस, के एस इज योर मोनोड्स कॉन्स्टेंट, ये 0.5 ग्राम्स, डिवाइडेड बाई म्यूमैक्स, म्यूमैक्स इज स्पेसिफिक ग्रोथ रेट, दिस इज 0.5. ओके, स्पेसिफिक ग्रोथ रेट इज 0.5, माइनस डी इज अगेन 1, डिवाइडेड बाई एम एस. ओके, एम एस कुछ भी नहीं है, दैट इज योर ग्लूकोज, हाउ मच ग्लूकोज इज प्रेजेंट. ओके, सो दैट इज एम एस,
plus 1 by y of x is. Y of x is also given in this. Okay, y of x is this one, 0.4 grams. Okay, biomass from the substrate. Sab kuch diya hai aapko question mein. Just you have to substitute, solve and get the answer. That's it. Almost zero hota hai iska answer. Just aapko solve karna hai. If you know this formula, easy to solve. Okay, next question chalte hain. The concentration of ATP, ADP and inorganic phosphate in a cell. Okay, so ATP ka concentration hai 2.59, ADP ka hai 0.73, phosphate ka hai 2.72 millimolar. Under these condition, free energy change for the synthesis of ATP at 37 degree Celsius is how much? Delta G value they are asking you. So given free energy change for ATP hydrolysis under the standard condition is minus 30.5 kilojoules per mole. R value is also given. Okay. So they are asking you delta G value. They have given you delta G naught. Okay. They have given you delta G naught value. They are asking you delta G. See, standard condition ka matlab hai, yahan free energy ka value diya gaya hai. But at standard condition, that is delta G naught value they have given you. So delta G is equal to delta G naught plus RT ln K. Formula yaad rakhna hi padega. And why are we using this formula? Kyunki they are asking you delta G. They have given you delta G naught. They have given you temperature. They have given you R. Okay, rate constant ka value bhi they have given you. Okay, and they have given you the K value also. Okay, they have given you, this is the K value. Okay, they have given everything. They are asking you delta G value. So, you are going to use formula. That is equal to delta G naught plus RT ln K. Ln ko ab log mein convert karoge, to you'll multiply it with 2.303. R ka value hai 8.314. Temperature is 310. Log K ka full form is P by R. When you expand K, it is nothing but product by reactant. Okay, product by reactant. Okay, so product is your ATP. Okay, and reactant is ADP plus PI. So just substitute the values here. You don't have to do anything. Simply substitute the values. Millimolar mein nahi hona chahiye, molar mein hona chahiye. That is why we are doing 10 power minus 3. Now solve this, you will get the answer in kilojoules per mole. Okay, next question. An algorithm was designed to find globins in protein sequence databases. A database which has 78 globin sequences. Okay, aapke paas 78 globin sequences hai, was searched using this algorithm. The algorithm retrieved 72 sequences of which 78 globin sequences hai algorithm mein, jisme se 72 sequence ko retrieve gaya, kar kiya gaya tha, and in that 65 were globins. So it simply means 78 globins mein se 65 are globins. So the sensitivity of this algorithm, it's very simple, 65 by total into 100. So sensitivity is this percentage, 83%. Okay, so this is the next question. The mitochondrial electron transfer chain, electron transport chain, ETC. Okay, so it oxidizes NADH with oxygen being the terminal electron acceptor. So the redox potential of the two half reactions are given here. So here they've given you two reactions. The free energy change associated with the transfer of electron. They're asking you delta G value. Okay, and they've given you Faraday's value. It's very simple. Okay, so what are the values they have given you and what is the formula you have to use? So delta G naught is equal to minus NF delta E naught. So they have given you all the values here. Okay, delta E is nothing but ye hai aapka delta E. So in dono ka difference here, can you see here E naught dash, in dono ka difference is what is delta E. So delta final minus delta initial. So this is delta final minus delta initial. Then you will get the delta E value. Okay, Faraday's constant ka value aapko yahan in given mein diya hua hai. Okay. And N ka value, electrons, kitne electrons is mein use ho rahe hain, 2 electrons are getting used. So that is why you put 2. So minus 2 into Faraday's constant into delta E naught will give you the answer of delta G, free energy value, kilojoules per mole mein.
ओके, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज द यूनिट ऑफ हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट? सो उसको जानने के लिए यू शुड नो द फॉर्मूला ऑफ हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट. सो दैट इज एच. एच इज इक्वल टू क्यू बाई डेल्टा टी. क्यू क्या है आपका? थर्मल पावर बाई एरिया, इट इज फ्लक्स बेसिकली. एंड डेल्टा टी इज चेंज इन टेम्परेचर. ओके, एच इज योर हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट. नाउ यू हैव टू नो द फॉर्मूला, दैट्स इट. ओके, फॉर्मूला क्यू का फॉर्मूला है, दैट इज हीट फ्लक्स आपका वॉट बाय मीटर स्क्वायर. ओके, वॉट बाय मीटर स्क्वायर इज योर फॉर्मूला. टेम्परेचर का यू नो केल्विन, यू जस्ट हैव टू मल्टीप्लाई वॉट बाय मीटर स्क्वायर केल्विन, दैट इज द आंसर. सो डिग्री ऑफ रिडक्शन फॉर एसिटिक एसिड इज गिवन एज सी टू एच फोर ओ टू. दिस इज द फॉर्मूला ऑफ एसिटिक एसिड. दे आर आस्किंग यू डिग्री ऑफ रिडक्शन. सो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ईच एटम ऑफ अ मॉलिक्यूल कैन डोनेट, दैट इज योर डिग्री ऑफ रिडक्शन. सो कार्बन का वैलेंसी है फोर. ओके, कार्बन का वैलेंसी है फोर, सो इट कैन डोनेट फोर. एंड यहाँ कितना कार्बन है? टू. सो यू जस्ट मल्टीप्लाई दैट, यूल गेट एट. ऑक्सीजन की वैलेंसी इज माइनस टू, एंड अगेन हियर टू इज देयर, सो टू इंटू माइनस टू यूल गेट माइनस फोर. हाइड्रोजन इज हैविंग वन इलेक्ट्रॉन, इट्स इन आउटर मोस्ट शेल विथ फोर हाइड्रोजन गिवन इन द फॉर्मूला, फोर इंटू वन फोर. नाउ यू एड ऑल ऑफ दिस, यूल गेट एट. ओके, सो एट इलेक्ट्रॉन्स इन टोटल. नाउ दे आर आस्किंग डिग्री ऑफ रिडक्शन. डिग्री ऑफ रिडक्शन इज टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दैट कैन बी डोनेटेड by your carbon. So number of carbon here is 2. So this is 8 divided by 2, you'll get 4 as your degree of reduction. So the mass of 1 kilomole of oxygen molecule is dash grams. आपके पास 1 kilomole of oxygen है और they are asking you what is the grams. Okay, so usually kilomole का मतलब है 1000 moles. So moles is equal to weight by molecular weight. You know that, right? Moles is equal to weight by molecular weight. आपको weight find out करना है. Molecular weight तो आपको पता होना चाहिए for oxygen. It is 16 into 2. Oxygen O2. So 16 into 2. So 1000 is equal to weight by molecular weight. That is 32. इसको आप cross multiply करोगे, then you will get weight is 32,000 grams. Okay, 32,000 grams is your answer for this question. So next question is, protein concentration of a crude enzyme preparation was 10 mg per ml. So this is the protein concentration. Usme se 10 microliter of this sample gave an activity of 5 micromole per minute. So they have given you the activity ka value under the standard conditions. The specific activity value they are asking you. So the formula for specific activity is important. So the formula for specific activity is activity of enzyme by mg of protein. Okay, so they have also given you the mg of protein. They have given you the activity of enzyme. क्योंकि यहाँ mg पर ml में दिया है, आपको एक्टिविटी भी मतलब यहाँ माइक्रो लीटर से आपको यू हैव टू कन्वर्ट दैट इनटू ml. ओके, सो दे आर टेलिंग यू 100 माइक्रो लीटर्स में आपको मिलेगा एक्टिविटी 5 माइक्रोमोल पर मिनट. क्योंकि 10 mg पर ml है, आपको सारा यूनिट्स सेम रखना है, सो यू विल कन्वर्ट 10 माइक्रो लीटर इनटू ml, दैट विल बी 1 ml. 1 ml यहाँ आप ऐड करोगे, सिमिलरली यू विल ऐड 1000 हियर. अगर यहाँ 1000 ऐड करोगे, यहाँ भी 1000 ऐड करोगे, सो यू विल गेट 500 माइक्रोमोल पर मिनट एज योर एंजाइम एक्टिविटी. नाउ यू जस्ट हैव टू सब्सटीट्यूट द वैल्यूज. सो स्पेसिफिक एक्टिविटी विल बी इक्वल टू एक्टिविटी ऑफ एंजाइम, दैट इज 500 माइक्रोमोल पर मिनट डिवाइडेड बाय mg ऑफ प्रोटीन. ओके, दैट इज 10 mg पर ml. अब इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा 50 माइक्रोमोल पर मिनट पर mg एज योर स्पेसिफिक एक्टिविटी वैल्यू. ओके, ऑलराइट. सो द मॉलिकुलर मास ऑफ अ प्रोटीन इज 22 किलो डाल्टन. द साइज ऑफ द cDNA दैट कोड्स फॉर दिस प्रोटीन इज व्हाट? ओके, आपको प्रोटीन का मॉलिकुलर मास दिया है 22 किलो डाल्टन. उसमें मतलब एक बड़े प्रोटीन का. नाउ फ्रॉम दिस यू हैव टू नो हाउ मेनी अमीनो एसिड्स आर प्रेजेंट. सो यू शुड नो अमीनो एसिड, एक अमीनो एसिड का एवरेज मास क्या होगा? दैट इज 110. सो 110 यू डिवाइड दिस 110. ओके, फ्रॉम दिस 220, ये क्या होगा आपका 22,000 किलो डाल्टन इज द मास ऑफ द प्रोटीन. उसमें से यू डिवाइड इट बाय एवरेज मास ऑफ अमीनो एसिड्स, दैट इज 110, यू विल गेट 200 अमीनो एसिड्स. इसमें 200 अमीनो एसिड्स प्रेजेंट है. कैन यू अंडरस्टैंड? दे हैव गिवन यू टोटल मास, यू विल डिवाइड दैट बाय
मास ऑफ वन अमीनो एसिड, सो यू विल गेट हाउ मच अमीनो एसिड इज प्रेजेंट. ओके, सो अगर एक अमीनो एसिड के लिए 3 कोडॉन्स की जरूरत है, सो 200 रेसिड्यूज के लिए कितनी जरूरत है, इंटू 3 करोगे यू विल गेट 600 बेस पेयर, उसको किलो बेस में कन्वर्ट करोगे तो इट विल बी 0.6. इफ द केमिकल कॉम्पोजिशन ऑफ द प्रोटीन इन एन ऑर्गेनिज्म इज दिस, मास परसेंटेज ऑफ कार्बन इन द प्रोटीन्स इज, ये दिस इज सिमिलर टू योर फर्स्ट क्वेश्चन. ओके, वेरी वेरी सिमिलर टू योर फर्स्ट क्वेश्चन. सो इसमें दे आर आस्किंग यू परसेंटेज ऑफ कार्बन इन द प्रोटीन. सो परसेंटेज ऑफ कार्बन इज, यहाँ सी का कंपोजिशन इज 1, सो 1 इंटू 12 विल बी 12 डिवाइडेड बाई टोटल कॉम्पोजिशन. जब परसेंटेज पूछा जाता है ऑफ दैट पर्टिकुलर कॉम्पाउंड बाई टोटल करने का है, टोटल कैसे करेंगे आप, यहाँ सारे के सारे कॉम्पाउंड जो भी है उसके एटॉमिक वेट के साथ मल्टीप्लाई करोगे, यू विल गेट मास. ओके, सो 12 इंटू 1, हाइड्रोजन का 1 इंटू 1.5, ऑक्सीजन का 16 इंटू 0.3, नाइट्रोजन का 14 इंटू 0.3, सल्फर का 32 इंटू 0.004. सो यू विल गेट दिस आंसर एज 53.03%. ओके, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन, ईस्ट बायोमास इज गिवन विच इज ग्रोन ऑन ग्लूकोज इज गिवन एज दिस फॉर्म्यूला. ओके, सो दिस इक्वेशन इज गिवन, द अमाउंट ऑफ ग्लूकोज नीडेड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ 50 ग्राम्स पर लीटर ऑफ द ईस्ट बायोमास इन अ बैच रिएक्टर विथ वर्किंग वॉल्यूम ऑफ 100,000 लीटर इन डैश केजी. सो टोटल बायोमास प्रोडक्शन क्या है आपका, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ईस्ट इंटू वॉल्यूम ऑफ द रिएक्टर, दैट विल बी टोटल बायोमास. सो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ईस्ट क्या है, 5 ग्राम्स पर लीटर. ओके, दे हैव गिवन यू 5 ग्राम्स पर लीटर इंटू द वॉट इज द वॉल्यूम ऑफ द रिएक्टर, दैट इज ऑल्सो गिवन. ओके, एवरीथिंग इज गिवन. सो इसको आप सॉल्व करोगे तो यू विल गेट टोटल बायोमास. सो इसमें से ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज फॉर 1 ग्राम ऑफ बायोमास, 1 ग्राम ऑफ बायोमास से आपको कितना ग्लूकोज मिलेगा वो भी तो आपको कैलकुलेट करना है. सो बायोमास इज C6H10O3N. नाउ यू विल मल्टीप्लाई ऑल ऑफ इट्स कंपोजिशन टू इट्स मॉलिक्यूलर वेट, जो आपको मिलेगा 150 ग्राम्स. ओके, सो 1 ग्राम बायोमास से आपको 150 ग्राम ऑफ ग्लूकोज मिलेगा. ओके, सो 1 मोल ऑफ बायोमास इज 150 ग्राम्स, 1 मोल ऑफ ग्लूकोज इज 180 ग्राम्स. 150 ग्राम्स कहाँ से, वी फाउंड आउट फ्रॉम हियर. ओके, 1 मोल ऑफ बायोमास इज 150 ग्राम्स, 1 मोल ऑफ ग्लूकोज इज 180 ग्राम्स, जो कि स्टैंडर्ड है. C6H12O6 को अगर आप सॉल्व करोगे यू विल गेट एज 180 ग्राम्स. सो 1 मोल ऑफ ग्लूकोज में कितने मोल्स ऑफ बायोमास है, दैट इज ऑल्सो यू नीड टू नो. 1 मोल ऑफ ग्लूकोज से, दिस इज 1 मोल ऑफ ग्लूकोज से कितने हमें मोल ऑफ बायोमास मिल रहा है, 0.48 मोल्स ऑफ बायोमास मिल रहा है. सो 1 मोल ऑफ ग्लूकोज विल गिव यू 0.48 मोल्स ऑफ बायोमास, देन 180 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज विल गिव यू, यहाँ 180 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज यू विल जस्ट मल्टीप्लाई इट. ओके, अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यू विल गेट 1 ग्राम ऑफ बायोमास से आपको 2.5 ग्राम्स मिलेगा. ओके, दिस इज वॉट इज योर आंसर. नाउ दे आर आस्किंग यू टोटल ग्लूकोज रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस द बायोमास, कितना टोटल चाहिए. ओके, सो आपका बायोमास है 50 × 10⁵ ग्राम्स ऑफ द बायोमास, दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन. ओके, दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन, यहाँ दिस वन वी हैव कैलकुलेटेड, राइट. सो उसके लिए वॉट यू विल डू, यू विल जस्ट मल्टीप्लाई दिस 2.5 इंटू दिस अमाउंट ऑफ बायोमास टू गेट इट इन टर्म्स ऑफ केजी, which will be 12,500. Okay, so the next question is, in a closed flow filtration process, the pressure drop is delta P 2 atmosphere, inlet feed pressure PI is 3 atmosphere, filtrate pressure PF is how many atmosphere? It is atmospheric pressure, 1 atmosphere it means, PF is 1. The average transmembrane pressure drop, that is delta PM value they are asking you. Very simple formula, yaad rakhna hi padega. So delta PM will be is equal to PI. PI is your inlet plus P naught. P naught kya hai aapka? It is the outlet value. Okay, outlet value divided by 2 minus PF. Okay, PI ka value aapko pata hai 3 atmosphere. PF ka value aapko pata hai, that is 1 atmosphere. Aap P naught ka value aapko find out karna hai. So डेल्टा पी देव गिवन यू, डेल्टा पी इज इक्वल टू पी आई माइनस पी नॉट. सो यहाँ फ्रॉम दिस यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ पी ओ. ओके, दैट इज योर 2 एटमोस्फियर. ओके, डेल्टा पी आई दैट इज 2 एटमोस्फियर
पी आई का वैल्यू है 3 एटमोस्फियर, 3 माइनस 2 विल बी 1 एटमोस्फियर, दैट इज द वैल्यू ऑफ पी नॉट. ओके, पी ओ का वैल्यू आपको पता चल गया. पी आई का वैल्यू 3 है, पी ओ का वैल्यू 1 है, माइनस डिवाइडेड बाई 2 माइनस पी एफ का वैल्यू इज ऑल्सो 1. सो इफ यू सॉल्व दिस यू विल गेट द आंसर फॉर द प्रेशर ड्रॉप. नेक्स्ट क्वेश्चन, एन इंडस्ट्रियल फर्मेंटर कंटेनिंग 10,000 लीटर ऑफ द मीडिया नीड्स टू बी स्टेरिलाइज. द इनिशियल स्पोर कॉन्सेंट्रेशन इन द मीडिया इज 10 पावर 6 स्पोर्स. ओके, देन द डिजायर्ड प्रॉबिलिटी ऑफ द कंटेमिनेशन आफ्टर द स्टेरिलाइजेशन इज 10 पावर -3. द डेथ रेट ऑफ द स्पोर्स इज एट 121 डिग्री सेल्सियस 4 मिनट. ओके, 4 पर मिनट. अस्यूम दैट देर इज नो सेल डेथ ड्यूरिंग द हीटिंग और कूलिंग प्रोसेस. ओके, हीटिंग कूलिंग प्रोसेस में नहीं है, ओनली टिल द होल्डिंग प्रोसेस. होल्डिंग टाइम आपको पता करना है. ओके, होल्डिंग टाइम ही यू हैव टू फाइंड आउट. सो दे आर आस्किंग यू लॉन ऑफ N1/N2 इज इक्वल टू KdT होल्डिंग. सो दिस इज द फॉर्मूला. ओके, हियर N1 का मतलब क्या है? N1 इज द इनिशियल नंबर ऑफ स्पोर्स एंड N2 इज योर टोटल नंबर ऑफ स्पोर्स. सो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ स्पोर्स दैट इज गिवन इन दिस क्वेश्चन 10 पावर 6. ओके, 10 पावर 6 पर ml. ओके, 10 पावर 6 स्पोर्स. ओके, पर ml. नाउ यू विल कन्वर्ट इट इन टू लीटर. तो आप क्या करोगे, 10 पावर 3 ऐड करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, यू विल गेट इट एज 10 पावर 9 स्पोर्स पर लीटर. इनिशियल नंबर ऑफ स्पोर्स ये है कॉन्सेंट्रेशन. नेक्स्ट वी विल नो इनिशियल नंबर ऑफ स्पोर्स. सो इनिशियल नंबर ऑफ स्पोर्स क्या होगा, स्पोर्स की वॉल्यूम जो आपके पास कॉन्सेंट्रेशन है, इन टू लीटर्स. लीटर्स दे हैव गिवन हेयर 10,000, दैट इज 10 पावर 4. सो 10 पावर 13 स्पोर्स. सो N2 का वैल्यू ऑल्सो दे हैव गिवन इन द क्वेश्चन इट सेल्फ. द डिजायर्ड प्रॉबिबिलिटी ऑफ कंटेमिनेशन आफ्टर स्टेरिलाइजेशन इन 10 पावर -3. सो दैट इज गिवन. N2 वैल्यू इज गिवन एज 10 पावर -3. KD इज योर डेथ रेट कॉन्स्टेंट, दैट इज ऑल्सो गिवन इन द क्वेश्चन इट सेल्फ. दे आर आस्किंग यू होल्डिंग टाइम. ओके, सो द फॉर्मुला फॉर दिस क्वेश्चन दिस इज लॉन ऑफ N1. N1 इज दिस इनिशियल नंबर ऑफ स्पोर्स डिवाइडेड बाई N2 जो कि क्वेश्चन में दिया है 10 पावर -3 इज इक्वल टू KD क्वेश्चन में दिया है 4 इंटू द होल्डिंग टाइम. ओके, तो होल्डिंग टाइम को इस साइड रखिए, बाकी सबको उस साइड लेके जाइए. एंड इफ यू सॉल्व इट यू विल गेट इट एज 9.21 मिनट्स. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन, द डायमेंशन एंड द ऑपरेटिंग कंडीशंस ऑफ अ लैब स्केल फर्मेंटर इज गिवन हियर. वॉल्यूम आपको दिया है 1 लीटर, डायमीटर 20 सेंटीमीटर, एजिटेटर स्पीड इज 600 RPM, रेशियो ऑफ इम्पलर डायमीटर टू फर्मेंटर डायमीटर इज ऑल्सो गिवन 0.3. द फर्मेंटर नीड्स टू बी स्केल्ड अप टू द 8,000 लीटर. आपको 1 लीटर से 8,000 लीटर में स्केल अप करने का है. सो इफ द स्केल अप इज बेस्ड ऑन द कॉन्स्टेंट इम्पलर टिप स्पीड, सो दिस इज योर कीवर्ड, constant impeller tip speed. Impeller tip speed is the keyword. Okay, so the speed of the agitation in the larger reactor is -RPM. So agitator speed in the biggest reactor kitna hai, that is what they are asking you. So you need to know the ratios. So they are telling you 2 reactors, one is small reactor, one is bada reactor. Small reactor ka aapka volume hai 1 liter, bada ka hai 8,000 liter. Isme aapko diameter bataya hai 20 centimeter, iska aapka pata nahi. एजिटेटर स्पीड इसमें दिया है 600 RPM, वो यू डू नॉट नो इन दिस. ओके, एंड दे आर ऑल्सो गिवन यू द डायमीटर ऑफ द इनिशियल टू द फाइनल, दैट इज ऑल्सो दे हैव गिवन यू. ओके, दैट इज द रेशियो ऑफ द इम्पेलर डायमीटर टू द फर्मेंटर डायमीटर. इम्पेलर डायमीटर टू फर्मनेंट डायमीटर दे हैव गिवन यू एज 0.3, वो भी आपको यहाँ नहीं पता. इम्पेलर डायमीटर इज 6 सेंटीमीटर. ओके, इम्पेलर डायमीटर इज 6 सेंटीमीटर. सो दिस इज ऑल दे हैव गिवन यू. कॉन्स्टेंट इम्पेलर टिप स्पीड मैंने आपको ये बताया था कि दिस इज योर कीवर्ड बिकॉज इट हैज अ फॉर्मूला. इफ अ क्वेश्चन हैज अ फॉर्मूला ऑफ कॉन्स्टेंट इम्पेलर टिप स्पीड देन यू शुड रिमेंबर पाई NIDI, याद रखना ही पड़ेगा. सो स्केल अप फैक्टर यू हैव टू फाइंड आउट कि हम जब स्केल अप कर रहे हैं, सो हाउ मेनी टाइम्स वी आर स्केलिंग इट अप. 1 लीटर से 8,000 लीटर में व्हेन वी आर टेकिंग कितना स्केल अप किया जा रहा है. सो फाइनल वॉल्यूम बाय इनिशियल वॉल्यूम द होल पावर 1/3 विल गिव यू द स्केल अप फैक्टर विच इज 20. सो DI इज योर डायमीटर ऑफ द इम्पेलर. ओके, दैट इज
फॉर द स्मॉल, ये है आपका बड़ा वाला डायमीटर ऑफ द इम्पेलर फॉर बड़ा वाला फर्मेंटर इज इक्वल टू, कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, 20 टाइम्स यू हैव टू स्केल अप। छोटा वाला इम्पेलर का पता है हमें 6 × 20 करोगे तो आपको बड़ा वाला मिल जाएगा 120 सेंटीमीटर। ओके नाउ यू आर गोइंग टू डू पाई एन आई डी आई फॉर द स्मॉल फर्मेंटर इज इक्वल टू पाई एन आई डी आई फॉर द लार्ज फर्मेंटर। स्मॉल पाई पाई वैल्यू कैंसिल हो जाएगा, एन आई फॉर द स्मॉल फर्मेंटर इज 600 RPM जो कि हमें फाइंड आउट करना है फॉर द बड़ा फर्मेंटर। डी आई इज 6 सेंटीमीटर और फॉर डी आई फॉर द स्मॉल इज 6, फॉर बड़ा इज वी हैव कैलकुलेटेड हियर 120। नाउ यू सॉल्व दिस यू विल गेट एज 30 RPM। सो 30 RPM इज द इम्पेलर स्पीड फॉर द बिगेस्ट फर्मेंटर। ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन, द मूवमेंट ऑफ अनचार्ज मॉलिक्यूल्स इज डन बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट, द कॉन्सेंट्रेशन रेशियो ऑफ कॉन्सेंट्रेशन इन बाय कॉन्सेंट्रेशन आउट इज इक्वल टू 1.6। दे हैव गिवन यू रेट कॉन्स्टेंट, टेम्परेचर, दे आर आस्किंग यू डेल्टा जी वैल्यू। सो डेल्टा जी वैल्यू इज इक्वल टू आर टी लॉन के इक्विलिब्रियम। के इक्विलिब्रियम इज नथिंग बट सी इन बाई सी आउट। ओके सो के इक्विलिब्रियम के बजाय यू कैन राइट 1.6। सो रेट कॉन्स्टेंट दे हैव गिवन यू एज 1.987, टेम्परेचर इन सेल्सियस यू हैव टू कन्वर्ट इट इंटू केल्विन, सो प्लस 273 यू विल गेट 300 इंटू लॉन 1.6। सॉल्व इट यू विल गेट द डेल्टा जी वैल्यू, वेरी सिंपल। नेक्स्ट इज अ यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोमीटर हैज अ मिनिमम डिटेक्टेबल अब्सॉर्बेंस, ए वैल्यू इज गिवन, द मिनिमम कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द प्रोटीन सैंपल दैट कैन बी मेजर्ड रिलायबली इन दिस इंस्ट्रूमेंट विथ अ क्यूबिट ऑफ पाथ लेंथ 1 सेंटीमीटर दिया गया है, कॉन्सेंट्रेशन पूछा जा रहा है इन माइक्रोमोल, मोलार एक्सटेंशन कोएफिशिएंट भी दे दिया गया है दैट इज 10,000 लीटर पर मोल पर सेंटीमीटर। ए इज इक्वल टू एप्सिलॉन सी एल, जस्ट हैव टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज एंड फाइंड सी। सी को छोड़िए, बाकी सारे टर्म्स को इस साइड में लेके आइए, ए बाय एप्सिलॉन सी एल, एप्सिलॉन एल आएगा, वैल्यूज सबका पता है, जस्ट पुट इट द वैल्यूज यू विल गेट द आंसर, वेरी वेरी सिंपल। ओके सो दैट इज ऑल गाइज। सो आपने देखा होगा इस सेशन में, न्यूमेरिकल सेशन में मैं हर टाइप ऑफ क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊंगी। ओके सो इन दिस इटसेल्फ यू हैव सीन अराउंड मोर देन 20 क्वेश्चंस, आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप क्वेश्चंस, हर क्वेश्चन अलग है विच इज हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी टू बी गेटिंग इन योर गेट एग्जाम। ओके सो डोंट वरी, अगर आप ये क्वेश्चंस, ये फॉर्मूलाज को थरवली याद रख लोगे सो यू विल बी एबल टू सॉल्व एनी क्वेश्चंस विच इज रेलेवेंट टू दिस। मॉडल क्वेश्चंस अगर आपको दिया गया तो यू कैन सॉल्व, एंड मोस्टली आपको इसी टॉपिक्स में से आएगा, सो डोंट वरी एट ऑल। इन क्वेश्चंस को, इन फॉर्मूलेस को डेफिनेटली याद रखिएगा, 2-3 बार लिख लिख के देखिएगा, इट विल बी मोर देन इनफ। ओके सो आई होप यू गाइज वुड हैव एंजॉयड टुडेज क्लास, थैंक यू सो मच गाइज एंड हैव अ नाइस डे।